Hello aspirants, welcome to Jogta Academy. I hope you people are doing good. So before starting the topic, I just want to make a notification. हमारी जो करंट अफेयर्स की सीरीज़ है, हम इसको रेगुलराइज कर देंगे. Monday to Friday, we'll be discussing each topic which belongs to different subject on particular days. जैसे मंडे को सपोज अगर हमने पॉलिटी कर दिया, इस हिसाब से जो ट्यूसडे है उसको हम आईआर डिस्कस कर देंगे. सो वील सी कि हमने इस करंट अफेयर्स की सीरीज को रेगुलराइज करना है, उस हिसाब से हम आगे प्रोसीड करेंगे. सो हमारा जो आज का टॉपिक है दैट इज मिसाइल मिसफायर्स. मिसाइल मिसफायर्स आज का टॉपिक है. क्यों डिस्कस कर रहे हैं? लेट्स रीड. India on Friday said a technical malfunction led to accidental firing of the missile that landed 124 किलोमीटर्स इन पाकिस्तान ऑन मार्च 9. जैसे कि आपको पता है इंडिया की तरफ से गलती से एक मिसाइल लॉन्च हो गई थी, वो मिसाइल गलती से जाके पाकिस्तान में लॉन्च हो गई थी, तो उस वजह से जस्टिफिकेशन दी गई है इंडिया के द्वारा दैट इट वाज अ टेक्निकल माल फंक्शन, सो विच इज नोन एज मिसाइल मिसफायर्स. तो इसके बारे में अब हम पढ़ते हैं. It was a test of one of the India's top missile that is BrahMos jointly developed with Russia. So this becomes important. BrahMos मिसाइल थी ये जो गलती से लॉन्च हो गई थी, तो इसके बारे में भी जरूर जानेंगे. तो लेट्स रीड अबाउट द प्रोविजंस कि अगर ऐसा कोई टेस्ट परफॉर्म करना है तो क्या उसकी कोई प्रोविजंस हैं. तो अब हम पढ़ते हैं विद द वेरी फर्स्ट पॉइंट. लेट्स रीड. अंडर द इंडिया पाकिस्तान प्री नोटिफिकेशन ऑफ फ्लाइट टेस्टिंग ऑफ Ballistic Missile Agreement 2005, each country must provide the other an advance notification on the flight test it intends to take for any land or sea launched surface to surface ballistic missile. तो ये याद रखना है आपको कि जो इंडिया पाकिस्तान का प्री नोटिफिकेशन फ्लाइट टेस्टिंग एग्रीमेंट है, बैलिस्टिक मिसाइल एग्रीमेंट 2005, उसके हिसाब से हर एक कंट्री को एक एडवांस नोटिफिकेशन देना पड़ेगा, चाहे वो टेस्ट लैंड पे होगा चाहे वो टेस्ट सी पे होगा, इन केस ऑफ सरफेस टू सरफेस बैलिस्टिक मिसाइल. तो ये इसकी फर्स्ट प्रोविजन होगी. सेकेंड प्रोविजन क्या बोलती है? टेस्ट करने से पहले एक नोटिफिकेशन जारी करनी है. वो नोटिफिकेशन कौन सी होगी? या तो होगी नोटम और नेविगेशन वार्निंग टू अलर्ट एविएशन पायलट एंड सी फेयरर्स रिस्पेक्टिवली. सो बिफोर द टेस्ट द कंट्री मस्ट इशू अ नोटिस टू एयर मिशन, दैट इज नोटम बोलते हैं, या फिर नेविगेशन वार्निंग टू अलर्ट एविएशन पायलट एंड सी फेयरर्स रिस्पेक्टिवली. तो ये सेकेंड प्रोविजन हो गई. नेक्स्ट प्रोविजन देखते हैं. थर्ड प्रोविजन क्या बोलती है? द टेस्टिंग कंट्री मस्ट इंश्योर दैट द लॉन्च साइट, वेरी इंपॉर्टेंट, लॉन्च साइट इज नॉट विद इन 40 किलोमीटर. जो कंट्री टेस्ट कर रही है उसको इंश्योर करना पड़ेगा कि जो लॉन्च साइट है वो 40 किलोमीटर के विद इन नहीं है. एंड द प्लान्ड impact area is not within 75 kilometers of either of international boundary or the line of control. तो ये होगी इसकी थर्ड प्रोविजन. फोर्थ प्रोविजन की तरफ चलते हैं. द प्लान्ड ट्रेजेक्ट्री, जो भी ट्रेजेक्ट्री होगी प्लान्ड होगी, इट शुड नॉट क्रॉस द इंटरनेशनल बाउंड्री और LOC and must maintain a horizontal distance of at least 40 किलोमीटर फ्रॉम द बॉर्डर. तो ये फोर्थ प्रोविजन होगी. जो भी प्लान ट्रेजेक्ट्री है, इट शुड नॉट द क्रॉस द इंटरनेशनल बाउंड्री और द LOC एंड मस्ट मेंटेन अ हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ऑफ एट लीस्ट 40 किलोमीटर फ्रॉम द बॉर्डर. नेक्स्ट फिफ्थ प्रोविजन इसी पर्टिकुलर एग्रीमेंट की, विच इज द बैलिस्टिक मिसाइल एग्रीमेंट 2005. इसकी फिफ्थ प्रोविजन क्या है? द टेस्टिंग कंट्री मस्ट नोटिफाई द अदर नेशन नो लेस देन 3 days in advance. तो जिस दिन टेस्ट परफॉर्म करना है उसके 3 दिन पहले जिस कंट्री के ऊपर, जिस कंट्री को हमने टेस्ट में इन्वॉल्व करना है उसको इन्फॉर्म करना पड़ेगा टेस्ट से 3 दिन पहले. नेक्स्ट सिक्स्थ प्रोविजन. द प्री नोटिफिकेशन हैज टू बी कन्वेड through the respective foreign offices and the high commissions. ये जो नोटिफिकेशन जारी होगी प्री
नोटिफिकेशन जारी होगी थ्रू रिस्पेक्टिव फॉरेन ऑफिसेस एंड हाई कमीशंस। तो ये प्रोविजंस है जो आपको याद रखनी है इन केस अगर किसी कंट्री को क्या करना है, कोई भी टेस्ट परफॉर्म करना है दूसरी कंट्री से। और हमारे केस में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ये एक एग्रीमेंट हुआ, दैट इज बैलिस्टिक मिसाइल एग्रीमेंट 2005, जिसकी ये फर्दर प्रोविजंस हैं। अब आगे चलते हैं। मैंने यहाँ पे दो चीजों की बात करी है, दैट इज नोटम and navigational warning to alert the aviation pilot and seafarers respectively। तो जानते हैं कि ये नोटम क्या है और ये जो नेवेरिया है ये क्या चीज है। तो फर्स्ट इज नोटम। नोटम क्या है? इट इज जस्ट अ नोटिस। ये एक नोटिस है जिसमें क्या है, इट कंटेन्स इंफॉर्मेशन असेंशियल टू personnel concerned with flight operation but not known far enough in advance to be published by other means। क्या है? ये सिर्फ एक नोटिस है जिसमें इंफॉर्मेशन है जो असेंशियल है, किसके लिए जानना, पर्सोनल कंसर्न्ड विद फ्लाइट ऑपरेशन, बट जरूरी नहीं है, इट इज नॉट नोन फार इनफ इन एडवांस टू बी पब्लिश्ड बाय अदर मीन्स। पब्लिश किसी और तरीके से करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक नोटिस है जो जारी करना है जिसमें इंफॉर्मेशन है जो उसके साथ कंसर्न्ड है उनको बताना है। नेक्स्ट है नेविगेशनल वार्निंग, दैट इज नेवेरिया आर इशूड रेगुलरली इशू करते हैं, दैट कंटेन इंफॉर्मेशन अबाउट द पर्सन इन डिस्ट्रेस और द ऑब्जेक्ट एंड द इवेंट दैट पोज एन इमीडिएट हजार्ड टू नेविगेशन। तो ये दोनों चीजें, आपको दोनों चीज का ध्यान रखना है, व्हाट इज नोटम एंड व्हाट इज नेविगेशनल वार्निंग। अब जैसे कि यहाँ पे ब्रह्मोस मिसाइल की बात हुई है तो हम ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में डिस्कस करते हैं। एंड सबसे पहले ब्रह्मोस मिसाइल्स को डिस्कस करने से पहले हम बात करते हैं जो हमारे पास मिसाइल्स होती हैं ये दो तरीके की होती है, वन इज क्रूज मिसाइल एंड द अदर वन इज बैलिस्टिक मिसाइल। तो याद रखना है, एक क्रूज मिसाइल होती है, एक होती है बैलिस्टिक मिसाइल। Now what is the difference between both of them? क्योंकि इसी के रेफरेंस में हम बात करेंगे ब्रह्मोस मिसाइल की। तो जो क्रूज मिसाइल है और ब्रह्मोस मिसाइल है उसमें डिफरेंस क्या होता है? बेसिकली इनका डिफरेंस होता है इनकी ट्रैजेक्टरी में। अभी सबसे पहले हम बात करते हैं क्रूज मिसाइल की। क्रूज मिसाइल क्या है? सपोज दिस इज द लॉन्च साइट ऑफ क्रूज मिसाइल। ये सरफेस है हमारा अर्थ का सरफेस, इस सरफेस से क्रूज मिसाइल लॉन्च हो रही है। ये क्रूज मिसाइल हल्का सा पैराबोलिक पाथ लेगी, उसके बाद स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करेगी और सीधा लॉन्च हो जाएगी अपनी लॉन्चिंग साइट पे, जहां पे अटैक करना है, जिस टारगेट पे अटैक करना है वहां पे ये लॉन्च हो जाएगी। तो इसका सबसे फर्स्ट पॉइंट ये आता है कि जो क्रूज मिसाइल है वो लॉन्च कैसे हो रही है? लॉन्च इट इज टेकिंग लिटिल बिट ऑफ पैराबोलिक पाथ, बट उसके बाद वो स्ट्रेट लाइन में ही ट्रैवल करती है। अब ये स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है अर्थ के एटमॉस्फेयर में ही ट्रैवल करती है और स्ट्रेट पाथ ले लेती है और फिर टारगेट पे जाके अटैक कर देती है। जब हम बैलिस्टिक मिसाइल की बात करते हैं तो बैलिस्टिक मिसाइल क्या करती है? बैलिस्टिक मिसाइल इज जस्ट टेकिंग पैराबोलिक पाथ लेके सीधा का सीधा अटैक कर जाती है जहां पे टारगेट है। This is not traveling through any straight path, it is just taking parabolic path। यही parabolic path से वो जाती है और सीधा फिर जाके अटैक कर देती है किसको? टारगेट को। तो पहला डिफरेंस क्या हो गया? क्रूज मिसाइल स्ट्रेट पाथ ले लेती है, जो बैलिस्टिक मिसाइल है इट इज जस्ट टेकिंग पैराबोलिक पाथ। ये तो पहला हो गया, पहला डिफरेंस। जो क्रूज मिसाइल है इट इज ट्रैवलिंग स्ट्रेट इन अर्थ एटमॉस्फेयर, जबकि जो बैलिस्टिक मिसाइल है ये पैराबोलिक पाथ लेती है। कहने का मतलब ये अर्थ के एटमॉस्फेयर को क्रॉस कर देती है। जो भी लियो में हमारे पास इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है उसको भी क्रॉस करके नियरली अबाउट 1500 किलोमीटर स्पेस में चले जाती है, फिर वहां से वापस आके टारगेट पे अटैक करती है। तो याद रखना है आपने, क्रूज मिसाइल अर्थ के एटमॉस्फेयर को क्रॉस नहीं करती, बट बैलिस्टिक मिसाइल क्रॉसेस द अर्थ एटमॉस्फेयर, इवन द इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। इट गोज अप टू द हाइट ऑफ 1500 किलोमीटर एट एन एल्टीट्यूड ऑफ 1500 किलोमीटर। उसके बाद वो नीचे आती है, जबकि जो क्रूज मिसाइल है वो तो बहुत कम डिस्टेंस ट्रैवल करती है, अराउंड 100 किलोमीटर्स। 100 किलोमीटर्स का ही इसका डिस्टेंस होता है, बट इट ट्रैवल्स इन द स्ट्रेट पाथ एंड इट ट्रैवल्स इन द पैराबोलिक पाथ। ऐसा नहीं है क्रूज मिसाइल पैराबोलिक पाथ नहीं लेती, इनिशियली लिटिल पैराबोलिक पाथ लेती है, देन इट ट्रैवल्स अलोंग द स्ट्रेट लाइन।
अब समझने की जरूरत क्या है, समझने की जरूरत आपको ये है कि जो क्रूज है उसका मतलब क्या है। उसका मतलब ही ये है, क्रूज मीन्स द मिसाइल हैज टू फ्लाई और ग्लाइड और क्रूज स्मूथली इन द एयर बिफोर हिटिंग द टारगेट। मतलब ये जो क्रूज मिसाइल है इसको आराम से सीधा स्मूथली चलना पड़ेगा और फिर आराम से जाके टारगेट को हिट कर देगी। किसी को पता भी नहीं लगेगा कि क्रूज मिसाइल ने आके हिट कर दिया। इसका वन सच गुड एग्जांपल ये जो मिसाइल मिसफायर्स हुई है, डिटेक्शन ही नहीं हो पाई ब्रह्मोस की कि ब्रह्मोस ऐसे आके अटैक कर देगी। अब ये तो हो गया इसका पाथ का डिफरेंस कि जो क्रूज मिसाइल है वो स्ट्रेट पाथ में जाती है, जो हमारे पास बैलिस्टिक है वो प्रॉपर पैराबोलिक पाथ लेती है। जो क्रूज मिसाइल है वो अर्थ एटमॉस्फेयर में रहती है, बट बैलिस्टिक गोज अप टू एन एल्टीट्यूड ऑफ 1500 किलोमीटर। थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट डिफरेंस इज जो क्रूज मिसाइल है और जो बैलिस्टिक मिसाइल है, क्रूज मिसाइल के पास है जेट इंजन। क्रूज मिसाइल के पास है जेट इंजन। अब ये जेट इंजन क्या करता है, ये जेट इंजन एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को ही यूज करके अपने आप को चलाती है। मतलब ये जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है, ये जेट इंजन इस एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को यूज करता है। बट बैलिस्टिक मिसाइल में होता है रॉकेट इंजन। बैलिस्टिक मिसाइल इज हैविंग रॉकेट इंजन विच इज कंसिस्टिंग O2 इन इट। जो रॉकेट इंजन है वो अपने साथ O2 लेके जाता है। जेट इंजन एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को यूज करता है, रॉकेट इंजन O2 का सिलेंडर अपने साथ लेके जाता है विच इज यूटिलाइज्ड इन इट्स ट्रैजेक्टरी। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें आता है कि जो हमारे पास क्रूज मिसाइल है उसमें होता है इंटरनल गाइडेंस सिस्टम। कहने का मतलब एक बार आपने क्रूज मिसाइल को छोड़ दिया, उसके बाद आपको बार बार बताने की जरूरत नहीं है कि किधर जाना है। आपने एक बार फिट कर दिया, वो सीधा जाके टारगेट पे हिट करेगी, विच इज नॉट इन द केस ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल। बैलिस्टिक मिसाइल के केस में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अब हमने क्या करे हैं, बेसिकली हमने डिफरेंस करे हैं with respect to the cruise missile and with respect to the ballistic missile. Let's just get a brief. मिसाइल दो तरीके की है, वन इज क्रूज मिसाइल एंड अदर इज बैलिस्टिक मिसाइल। सबसे पहले पाथवे की बात करते हैं। क्रूज मिसाइल जो है वो फ्लाई करती है इन अ स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन एक स्मूथ पाथ फॉलो करती है, स्मूथ पाथ। जबकि जो बैलिस्टिक मिसाइल है इट फॉलोज अ पैराबोला। पैराबोला फॉलो करती है, अ पैराबोलिक मोशन, प्रॉपर पैराबोलिक मोशन फॉलो करती है। जो क्रूज मिसाइल है इसका जो लिमिट है दैट इज एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर के अंदर तक रहती है। बट बैलिस्टिक मिसाइल कैन गोज अप टू द लिमिट ऑफ 500 किलोमीटर इन एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड के केस में 1500 किलोमीटर आराम से क्रॉस कर सकती है। अगर हम क्रूज मिसाइल की बात करें तो क्रूज मिसाइल में कौन सा इंजन है, जेट इंजन। इट इज हैविंग जेट इंजन विच इज यूजिंग एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन। अलग से ऑक्सीजन का सिलेंडर फिट नहीं करा। बट बैलिस्टिक मिसाइल में आपको क्या याद रखना है, इट इज हैविंग रॉकेट इंजन। कहने का मतलब ये रॉकेट इंजन अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाता है। इट यूजेस द ऑक्सीजन विच इज प्रेजेंट इन द सिलेंडर। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट चीज इसमें आती है, इट इज फिटेड विद द इंटरनल गाइडेंस सिस्टम। एक बार आपने फिट कर दिया उसके बाद उसी टारगेट पे जाएगी, चाहे जिस तरह मर्जी जाए, आपको बताने की जरूरत नहीं है। बट बैलिस्टिक मिसाइल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये तो हो गए इनके डिफरेंस। अब एक और चीज याद रखना, व्हाई क्रूज मिसाइल इज प्रेफर्ड। क्रूज मिसाइल इज प्रेफर्ड बिकॉज आप खुद इमेजिन करो, ये हमारा सरफेस ऑफ द अर्थ है, ये सरफेस ऑफ द अर्थ में ये हमारा जो क्रूज मिसाइल है उसका पाथ है और ये हमारा टारगेट है, दिस इज द टारगेट। और अगर इसी जगह से मैं फाइल कर रही हूं अपनी बैलिस्टिक मिसाइल तो वो फॉलो कर रही है एक पैराबोलिक पाथ और फिर वो आके यहाँ पे टारगेट कर रही है। तो ये पैराबोलिक पाथ में हो गई बैलिस्टिक मिसाइल और ये होगी हमारे पास क्रूज मिसाइल। अब आप एक चीज को ध्यान से सोचिए, अगर मैं टारगेट की बात करूं तो टारगेट ऑब्वियसली कोई रडार लगा के बैठा होगा। टारगेट कोई ऐसा रडार लगा के बैठा होगा ताकि अगर कोई भी मिसाइल उसकी तरफ आएगी तो उसको असेस करे। तो अगर हम रडार की रेंज देखें तो रडार की रेंज होगी ये, रडार की रेंज ये हो सकती है। तो अगर ये रडार की रेंज होगी तो आप बहुत क्लियरली ये चीज देख सकते हो कि जो क्रूज मिसाइल है उसकी डिटेक्शन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी उसकी डिटेक्शन? बिकॉज इट इज फॉलोइंग अ स्ट्रेट लाइन।
तो रडार की जो रेंज है वो फॉलो करेगा, उसमें पैराबोलिक पाथ वाली जो मिसाइल होगी दैट इज बैलिस्टिक मिसाइल, वो इजीली असेस हो जाएगी इन केस ऑफ क्रूज मिसाइल। क्रूज मिसाइल असेस ही नहीं होगी और सीधा जाके अटैक कर देगी, जैसे कि हमने अभी मिसाइल मिसफायर्स के केस में देखा, राइट। तो आई होप आपको ये चीज क्लियर होगी कि व्हाट इज क्रूज मिसाइल, व्हाट इज ब्रह्मोस मिसाइल, व्हाट इज क्रूज मिसाइल एंड व्हाट इज बैलिस्टिक मिसाइल। अब क्रूज मिसाइल का एग्जांपल है ब्रह्मोस। ब्रह्मोस की स्पीड बहुत ज्यादा है तेज, विच ट्रेवल्स विद द स्पीड ऑफ द लाइट, लाइट की स्पीड के साथ ट्रैवल करती है। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि हम अभी पढ़ेंगे। तो ये याद रखना कि जो क्रूज मिसाइल है उसका एग्जांपल है ब्रह्मोस विच ट्रैवल्स विद द स्पीड ऑफ लाइट, और बैलिस्टिक मिसाइल का एग्जांपल है हमारे पास पृथ्वी मिसाइल्स। जो भी पृथ्वी मिसाइल्स हैं दैट आर द एग्जांपल ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा व्हाट इज द बेस, क्रूज मिसाइल क्या होता है, बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है। जो जिस ब्रह्मोस की बात हो रही है दैट इज द एग्जांपल ऑफ क्रूज मिसाइल। स्ट्रेट पाथ फॉलो करती है, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को यूज करती है, जेट इंजन है और इंटरनल गाइडेंस सिस्टम है। वेयर एज बैलिस्टिक में पैराबोलिक पाथ है, it can cross an altitude upon 1500 किलोमीटर। रॉकेट इंजन होता है, ऑक्सीजन सिलेंडर अपने साथ लेके जाता है, एंड उसके साथ साथ इसमें कोई ऐसा सच इंटरनल गाइडेंस सिस्टम नहीं है, हमें बताना पड़ेगा उसको बार बार। टारगेट की बात करें तो टारगेट के केस में जो क्रूज मिसाइल है इट इज लेस इजीली डिटेक्टेड एज कंपेयर टू बैलिस्टिक मिसाइल। तो आई होप आपको ये चीज क्लियर होगी। अब हम चलते हैं, पढ़ते हैं कि लिखा क्या है, व्हाट इज ब्रह्मोस एंड व्हाट आर पृथ्वी मिसाइल्स। ब्रह्मोस की बात करते हैं। ब्रह्मोस की जो मिसाइल है, ब्रह्मोस इज अ जॉइंट वेंचर बिटवीन डीआरडीओ एंड एनपीओएम ऑफ रशिया। डीआरडीओ इज द डिफेंस मैकेनिज्म, डिफेंस सिस्टम, डिफेंस एजेंसी ऑफ द इंडिया, और एनपीओएम इज द स्पेस एजेंसी, डिफेंस एजेंसी ऑफ रशिया। तो ये याद रखना है, ब्रह्मोस जॉइंट वेंचर है किसका, इंडिया का और उसके साथ रशिया का। इसका नाम क्यों रखा गया, इसका नाम रखा गया है दो रिवर्स पे। जो इंडिया की रिवर है दैट इज ब्रह्मपुत्र, वहां से ले लिया ब्रह्म एक्चुअली, और उसके बाद जो नेक्स्ट रिवर है जो रशिया की रिवर है दैट इज मोसाक्वा। तो ये दोनों रिवर्स के नाम पे ब्रह्मोस का नाम रख दिया गया है। इट इज द जॉइंट वेंचर ऑफ डीआरडीओ एंड रशिया। 2 स्टेज होती है, सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन इन द फर्स्ट स्टेज एंड लिक्विड रैमजेट इन द सेकंड। वो जो जेट इंजन की मैंने बात करी थी ना, दैट इज द लिक्विड रैमजेट इन द सेकंड स्टेज। वो जेट इंजन, यही जेट इंजन है लिक्विड रैमजेट। तो याद रखना है सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन है फर्स्ट स्टेज में और सेकंड में रैमजेट है, याद रखना है 2 स्टेज की है। It is multi-platform missile, that is, it can be launched from land, air and sea. Very important, land, air और sea तीनों से लॉन्च हो सकती है। And multi-capability missile with pinpoint accuracy that works in both day and night. रात को भी काम करती है और दिन में भी काम करती है, इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर कंडीशन। वेदर कंडीशन से इसको कोई लेना देना नहीं है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, याद रखना। इट ऑपरेट्स ऑन फायर एंड फॉरगेट्स। फायर करो उसके बाद भूल जाओ, ये अपने आप जाके टारगेट को अटैक कर देगी। प्रिंसिपल दैट इट डज नॉट रिक्वायर फर्दर गाइडेंस आफ्टर द लॉन्च। क्यों नहीं जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इसको पहले ही इंटरनल गाइडेंस सिस्टम के साथ बनाया हुआ है। तो वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इट ऑपरेट्स ऑन द फायर एंड फॉरगेट्स प्रिंसिपल, दैट इज इट डज नॉट रिक्वायर further guidance after the launch. BrahMos is one of the fastest cruise missile. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही पॉइंट है कि BrahMos one of the fastest cruise missile है, currently operationally deployed with the speed of Mach 2.8, which is nearly 3.3 times more than the speed of sound. Very very important, ये चीज आपको याद रखनी है कि 3 times more than the speed of sound इसकी रेंज है। इंडिया एंट्री इनटू मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम। मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम एक रिजाइम है, वहां पे इंडिया के एंटर होने से क्या हो गया है कि जो रेंज है ब्रह्मोस मिसाइल की वो पहुंच चुकी है 450 to 600 किलोमीटर above its current MTR capped range of 300 किलोमीटर। सबसे पहले जो कैप रेंज थी वो कितनी थी, द कैप रेंज ऑफ 300 किलोमीटर थी, बट क्योंकि उसने MTR को ज्वाइन कर लिया है, दैट इज मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम, तो इसकी जो रेंज है दैट इज 450 to 600 किलोमीटर above its current MTR capped range of 300 किलोमीटर। सो ये चीज जरूर याद रखना है। दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। इंडिया की जब एंट्री हुई है MTR कंट्रोल रिजाइम में तो उसकी जो रेंज है वो इंक्रीज हो चुकी है। सो दिस वाज अबाउट द ब्रह्मोस मिसाइल, जो आपको याद होना चाहिए। सेकेंड हमारे पास आता है पृथ्वी। पृथ्वी क्या है, पृथ्वी इज सरफेस टू सरफेस मिसाइल
was a part of integrated guided missile development program. integrated guided missile development program बना था, वो जो प्रोग्राम बना था उसके अंडर पृथ्वी को बनाया गया था. तो याद रखना है, इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल प्रोग्राम लीड टू द हम बोल सकते हैं बर्थ ऑफ द पृथ्वी मिसाइल. 1983 की बात है जब ये हम इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम बना था. अब इसके अंदर बहुत सारे टाइप ऑफ मिसाइल्स है, जैसे कि आती है हमारे पास पृथ्वी 1, पृथ्वी 2, पृथ्वी 3. पृथ्वी 1 यूज्ड बाय नेवल आर्मी, पृथ्वी 1 यूज्ड बाय आर्मी, देन पृथ्वी 2 यूज्ड बाय एयरफोर्स वर्जन एंड पृथ्वी 3 यूज्ड बाय नेवल वर्जन. Recently, जो धानुष है, धानुष is reportedly a naval version of पृथ्वी which can be launched from the ships. तो याद रखना है, जो लॉन्च हो जाएगी शिप से. तो ये जो पृथ्वी मिसाइल है, this is the example of ballistic missile, but जो presently which is very important is the BrahMos. It is the cruise missile with many benefits जो आपको याद रखने हैं, जो आपको बिल्कुल भी भूलने नहीं है. So this was about the missiles. मिसाइल्स हमने डिस्कस करी थी, ये बिल्कुल याद रखना, बेसिक्स जरूर याद रखना. मिसाइल्स है क्रूज और ब्रह्मोस. क्रूज क्या है, ब्रह्मोस क्या है. जो क्रूज है, इट ट्रेवल्स अलोंग द स्ट्रेट लाइन, स्मूथ पाथ. स्मूथ पाथ का मतलब ही है क्रूज, क्रूज मोड. क्रूज मोड का मतलब स्मूथ पाथ. एटमॉस्फेयर में होती है, एटमॉस्फेयर के बाहर नहीं जाती, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन को यूज करती है. इंटरनल गाइडेंस सिस्टम होता है और इसका ऑपोजिट होता है सारा का सारा बैलिस्टिक मिसाइल में. और जो हमारे पास क्रूज मिसाइल है, इट कैन ट्रैवल विद मोर देन द स्पीड ऑफ नॉट लाइट नहीं, इट ट्रैवल मोर देन द स्पीड ऑफ साउंड. तो ये बिल्कुल याद रखना, इसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है ट्रैवल करने की. सो टुडे वाज अबाउट द मिसाइल मिसफायर्स. याद रखना, मिसाइल मिसफायर्स के बाद मिसाइल्स कितनी टाइप की होती हैं एंड व्हाट आर द एग्जांपल्स विद रिस्पेक्ट टू इंडिया, की किस किस तरीके की मिसाइल्स होती हैं इंडिया के विद रिस्पेक्ट टू. आई होप यू लाइक द टॉपिक. आई होप you are clear with the concept of missile. Thank you so much. We'll be meeting next time with a new topic.